अल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अन नबी याल माकिल इब्न यसार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد يسترغيه الله رغية يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة متفق عليه وفي رواية فلم يحطها بنصحه لم يجد رائحة الجنة وفي رواية لمسلم وما من أمير يلي أمور المسلمين ثم لا يجهد لهم وينصح لهم إلا لم يدخل معهم الجنة نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہمیں حضرت ماقل بن جدار کے ذریعے سے پہنچا ہے اور یہ بخاری شریف میں بھی ہے مسلم شریف میں بھی ہے مختلف الفاظ میں دونوں جگہ آیا ہے آپ نے ارشاد فرمایا یہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا سمعت رسول اللہ کوئی بیچ میں واسطہ نہیں ہے خود اپنے کانوں سے یہ بات سنی کہ کوئی اللہ کا بندہ جس سے اللہ تعالیٰ اس کے تحت کوئی رعیت ہو جس پر وہ حکمرانی کرے جس کی وہ محافظ کا حفاظت کا نگران ہو جس کی ذمہ داری ہو کہ وہ اس کی دیکھ بھال کرے اس کا خیال کرے اس کی حفاظت کرے اس کی ضروریات پوری کرے اور وہ اس کے ساتھ بد دیانتی کرے یوم یموت وہ غاش لرعیتہ وہ دنیا سے اس حالت میں رخصت ہو کہ وہ بددیانتی کرتے ہوئے یہاں سے رخصت ہو اپنی رعیت جو ہے وہ مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری میں دیے اس کے حقوق پورے نہ کرے اس نے جو امانتیں اس کے پاس دی ہیں ان کی خیانت کرے ان کی جان اور مال آبرو کی حفاظت ہے اس کی ذمہ ہے اس کا وہ خیال نہ کرے وہ جس سطح کا بھی ہے ماں میں ناب دل اس میں کوئی اونچی سطح یا نیچی سطح کا سوال نہیں ہوگی کسی بھی سطح کا کسی کے پاس بھی جو بھی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی نگرانی میں مخلوق دی ہے وہ انسان ہے یا کوئی اور چیز میں حیوان ہے کوئی بھی ہے تو اگر وہ اس کے ساتھ اس کے حقوق کا خیال نہیں رکھتا اس کی حفاظت کا حق ادا نہیں کرتا اس کی دیکھ بھال نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت جو ہے وہ حرام کر دے گا ایک دوسری حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بہت معروف حدیث ہے وہ بھی متفق رہے کہ کلکم راع و کلکم مسئول رعیۃ تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اور ہر شخص سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا جو ذمہ داری اس کو دی گئی تھی جس کی بھی جن انسانوں کی ذمہ داری اس کی ذمہ تھی بادشاہ ہے تو اس سے اپنی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا اگر وہ غلام ہے تو اپنے مالک کے بارے میں پوچھا جائے گا باپ ہے تو بیٹوں کے بارے میں پوچھا جائے گا بیوی ہے تو خاوند کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ان کی امانتیں جو اس کی حفاظت اس کے ذمہ کی گئی تھی اس کا حق انہوں نے کس طرح سے کس حد تک ادا کیا تو جو شخص سب سے بڑی ذمہ داری اس میں ہے عام انسانوں سے ہوتی ہے جو کسی ملک کا حکمران ہو جس کے پاس سب سے زیادہ اختیار ہوگا اس کی مسئولیت سب سے زیادہ ہوگی اس سے پوچھ گچھ اور اس کی جواب دہی اس کو سب سے زیادہ کرنی پڑے گی تو جتنا وسیع کسی کا دائرہ ہے اگر ایک انسان تک دائرہ ہے تو اس کے ایک آدمی کے بارے میں پوچھا جائے گا اگر اس کا دائرہ خاندان تک ہے صرف تو اس کو اس کے خاندان کے بارے میں پوچھا جائے گا اگر اس کا دائرہ پورے ملک پر وسیع ہے تو اس کو سارے ملک کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اتنے کروڑوں انسان جو اس کی رعیت بنائے گئے تھے رعیت کے معنی یہ نہیں ہے کہ اس کی کوئی غلام بنائے گئے تھے بلکہ یہ اس کی حفاظت میں دیے گئے تھے مطلب یہ کہ چرانا یہ اصل میں لفظ وہاں سے آیا ہے کہ رائی ابل اونٹوں کو چرانے والا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کی دیکھ بھال کرے ان کو پانی پلائے ان کو گھاس کھلائے ان کو غذا دے ان کو بوجھ اتنا پر لادے جو وہ اٹھا سکیں ان کے آرام کا خیال رکھے یہ ساری چیزیں وہاں سے آئی ہیں تو جو شخص جس کے ذمہ ایک ملک کی ذمہ داری ہے اور ایک ملک کے لوگوں کی جان اور مال اور حفاظت کا وہ ذمہ دار ہے اس سے اس کی پوری کی پورا پوچھا جائے گا کہ تم نے وہ جو میں نے مخلوق اپنی تمہارے ذمہ کی دی تھی وہ کیا ہوا اس کا اس نے کس طرح خیال رکھا اگر اس نے خیال نہیں رکھا اور اس کا حق ادا نہیں کیا اور بددیانتی کی ہے بددیانتی اس کے مال میں کی ہے
बदनामी अख्तियारात जो उसको अदा किए गए थे उनकी गलत इस्तेमाल की है, तो वो फिर उसका जो है उस पर जन्नत हराम होगी। ये लफ्ज़ कितना सख्त है। दूसरी अल्फाज में ये है कि लम यजिद राइहतल जन्नत, उसकी जन्नत की खुशबू भी नहीं आएगी, वो जन्नत से इतना दूर होगा। बाद हदीस में ये आया कि जन्नत की खुशबू जो है वो 500 मील दूर से आती है। एक दूसरे अल्फाज में ये है कि सुम्मा ला यजहद, यानी मामिन अमीर यजी उमूर मुस्लिमीन, कोई अमीर कोई हुक्मरान जो कि मुसलमानों की उमूर की निगरानी, उनकी हालात की निगरानी, उनकी जो जिम्मेदारी हैं उनको उस पर डाली जाएँ, और फिर सुम्मा ला यजहद, फिर वो उसके लिए अपनी पूरी मेहनत से और पूरी कोशिश से उनकी हिफाजत और उनकी निगरानी और उनकी जो है देखभाल और उनकी ज़रूरियात और उनके हकूक़ को अदा करने का के लिए मुशक्क़त न करे। यजहद का लफ्ज़ आया है, उसके लिए मेहनत न करे, उसके लिए मुशक्क़त न करे, उसके लिए दौड़ धूप न करे। वयन सलम और उनकी खैरखाई का दम न भरे, लम यदखुल जन्नत माउ, उनके साथ जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसलिए हमारे जो नमूने कायम हुए हैं और खुलफाए राशिदीन ने कायम किए हैं वो इसकी तरफ हमारी रहनुमाई करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये इरशादात जो हैं इनके मानी क्या हैं। इनके मानी हमें खुलफाए राशिदीन के यहाँ बहुत वाज़ेह तौर पर मिलते हैं। चुनांचे आपको मालूम है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि अगर कोई कुत्ता भी कहीं मर जाए भूखा तो उसकी ज़िम्मेदारी भी मेरे ऊपर है। कोई शख्स एक औरत अपनी हंडिया चढ़ाई हुई है, उसने हज़रत उमर रात गश्त कर रहे हैं और बच्चे रो रहे हैं, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब देखो उसकी हालात मालूम किए तो मालूम हुआ कि इसके पास खाने को कुछ नहीं है, बच्चे रो रहे हैं, वैसे ही देखती में जो है वो चमचाई डाल रही है। अब ये कि क्या हुआ, ख़ुद वहाँ जा कर उसके पास ले कर जाते हैं सामान और उसकी खुर्द नोश का इंतज़ाम करते हैं, और जब उनका ग़ुलाम ये कहता है साथी कि मैं बोझ आइए उठा लेता हूँ जो आपने उठाया हुआ है ये आटे की बोरी, तो आपने फरमाया नहीं, कल के आज तो तुम मेरा बोझ उठा लोगे, कल क़यामत को भी तुम मेरा बोझ उठाओगे। ये क्या ज़िम्मेदारी थी। और फिर आप ये देखिए कि वहाँ वो ये नहीं था कि किसी शख्स का कोई माल ज़ाया हो जाए या किसी से कोई फ़ायदा हासिल हो जाए तो वो उसको जो है वो अपने माल समझे और उसको वो कर लीजिए, ये मुमकिन ही नहीं था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे ही कूफा से आए, वहाँ अबू मूसा अशरी थे उसके गवर्नर, उन्होंने बैतुल माल का कुछ पैसा भेजा वहाँ उनके साथ, उन्होंने उसको कारोबार में लगा कि वहाँ से कुछ चीज़ें खरीदी और मदीना में आके भेज दी, और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अर्ज़ कर लिया कि ये चीज़ हमने इस तरह से की है। उन्होंने फरमाया कि ठीक है बैतुल माल का जो है वो तो दे दो, और जो तुमने नफ़ा कमाया उसमें आधा जो है वो बैतुल माल का है तुम्हारा, अगरचे वैसे भी तुम्हें लाना था और तुम्हें उसमें कोई ऐसा मसला तो नहीं है, लेकिन फिर भी तुमने उसको इस्तेमाल किया और फ़ायदा उठाया तो उसका आधा माल उनको सिले के रख दिया। अपनी रईयत का ख्याल इस हद तक वो रखते थे कि आप गश्त पे हैं, एक औरत की आवाज़ सुनते हैं बड़ी वो आज़ुर्दगी के साथ कह रही है, कोई शेर पढ़ रही है जिसके एक ये शेर है कि लाल लौला हज़ारुल्लाह तक्षा वाक़िबो लज़्ज़ख़म इन हाज़ सरीले जवाने वो, उसका खावन जो है वो कहीं जंग में गया हुआ मैदान जंग में, और वो पढ़ रही उसकी फिराक में कि अगर अल्लाह ताला का खौफ न होता तो इसकी जो है चारपाई की बहें जो हैं ये अलग हो जाती। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने उसके हाल मालूम किया तो पता चला कि वो उसका खावन जो है वो कहीं एक अरसे से मैदान जंग में, तो उन्होंने घर में आके पूछवाया कि एक औरत जो है वो अपने खावन से कितने अरसा तक जो है वो रह सकती है, सब्र कर सकती है, तो उन्हें बताया गया 4 महीने या 6 महीने। तो आपने ये हुक्म जारी कर दिया कि किसी शख्स को मैदान जंग में 6 महीने से 4 महीने से ज़्यादा न रखा जाए। इस हद तक ये ख्याल था, कोई आगे किसी को परवाह न करे कि ठीक है वो तो मैदान जंग में गया हुआ जहाद कर, नहीं ये हुक्म है। इससे भी ज़्यादा आप ये देख लें कि अब तो हमारे यहाँ सैकड़ों आदमी गायब हो जाते हैं, अदालतें पूछती हैं कि वो कहाँ गए, आपकी ज़िम्मेदारी है उनकी जान की बात करना, और कम से कम सबसे पहली चीज़ जो है वो जान की हिफाजत है। तो एक स्टेट जो है अगर वो
किसी की जान की हिफाजत नहीं कर सकती तो फिर उसे बड़े से इकदार रहने का कोई हक नहीं पहुँचता। अदालत पूछती है लेकिन वहाँ कहते हैं कि वो वहाँ चले गए, कोई शख्स भी जिहाद में अपने माँ बाप को बताए बगैर नहीं जाता, और अगर बता के नहीं जाए जहाँ जाता है वहाँ से फिर उसकी तरह आ जाती है। आपको मालूम नहीं रोजाना अखबार में आती रहती थी चीज़ें पहले बहुत ज़्यादा कि फलां जगह फलां शहीद हो गया, उनका अपना एक सिस्टम था इतलात का, वो आ जाता था। अब ये कहते हैं कि वहाँ चले गए हैं, और ये बड़ी ऊँची सतह से कहा जाता है, लेकिन वहाँ क्या था, बजाय इसके कि वो बताएं कि कहाँ है वो, क्यों यो जो बताया गया था कि हमने इतनी सबसे बड़ी जिम्मेदार शख्सियत ने ये अपनी किताब में ये लिखा था कि हमने इतने आदमी उनके हवाले किए और उन सारे के पैसे लिए, ना उन आदमियों के नाम हमें मालूम हुए और ना उन पैसों का किसी को पता चला कि वो पैसे कितने लिए और कहाँ गए वो। चुनाचे इसी वजह से जो उसका उर्दू तर्जमा हुआ उस वजह से वह हिस्सा गायब कर दिया गया, ये बात ही उसमें से हजफ कर दी गई। यहाँ लेकिन यहाँ किसी एक इंसान का सवाल नहीं है, एक ऊँट का सवाल है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखा, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अपने बाला खाने में बैठे थे, गर्मी का मौसम था, सर निकाला लू चल रही थी, बाहर से देखा तो दूर एक हजूरा सा नजर आया कोई शख्स है। अपने खादिम से कहते हैं कि देखना वो दूर कौन इस कदर धूप में आ रहा है। तो जब वो ज़रा सामने पहचानने के काबिल हो गए तो वो खादिम कहता है कि वो तो है तो उस्मान से कह रहे कि वो तो अमीर मोमिन नहीं है तो उमर है। तो जब वो वहाँ से गुजरते हैं आपके पास से तो हजरत उस्मान से पूछते हैं कि मेरे मुझे आप खुद क्यों गए, कहने कि मैंने कहा कि बेहतर मार के उम्र गुम हो गया तो मैं खुद क्यों नजर अश करके। बताइए क्या जिम्मेदारी है, यहाँ सैकड़ों इंसान गायब हो जाते हैं, उन्हें पता नहीं चलता कि वो कहाँ गए हैं। बड़े बड़े जो ऊँची सजा का आदमी ये कहता है कि वो हैं चले गए, लेकिन वहाँ ऊँट गुम होता है और मेरे मोमिन धूप में खुद जा रहे हैं और उसको ला रहे हैं। ये चीज़ है, ये मतलूब है, इसे इतदार पसंदी है, ये जो कुछ भी है वो ये है, अल्लाह ताला का खौफ इसमें है वो जिसको अल्लाह ताला के। और इसके बावजूद आप ये देखें कि हज़रत उमर क्या फरमाते हैं। हज़रत उमर कहते थे जब उन्होंने हज़रत मूसा शरीफ से ये कहा, ये बात हुई हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात की, तो अबू मूसा शरीफ ने कहा कि ठीक है हमने अल्लाह ताला ने हमें तौफीक दी है, हुज़ूर के साथ भी हमने जंगें लड़ी काम किया और बाद में भी इस्लाम की खिदमत की। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं ये इस कदर यानी मुस्तैद और इस कदर तकलीफ़ें उठाने के साथ कहते हैं कि मैं तो ये समझता हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो ज़माना गुजर गया वो तो ठीक है गुजर गया, लेकिन उसके बाद जो ज़माना गुजरा है उसमें हम अगर अल्लाह ताला बराबर शराबर भी हमें छोड़ दे तो मैं समझूंगा कि निजात होगी। बताइए क्या मकाम है वो, आज हमारे क्या भेष बदल के आते हैं और वहाँ क्या क्या चीज़ हमें मिलती है, क्या हमें सबक क्या है हमारा, वो क्या नमूना है जो एक मुसलमान के लिए हुक्मरान के लिए जो हम खुलफाए राशिदीन ने पेश किया। अगर हम इस्लाम का नाम लेते हैं और खाने काबे की छत पर कर के आसमान पे भी हम अजान देना शुरू कर दें और इंसानों के हुकूक अदा न करें, अल्लाह और रसूल की इताअत न करें, तो वो अजान क्या उजहर भी काबे की साय में बैठ के गप्पे हंका करता था, क्या वो नहीं बैठते थे अबू लहब, वो तो सर वही के रहने वाले थे, शव रूज वो तवाफ़ भी करते रहते थे, सब कुछ थे, वाली थे, खिदमत करते थे, आज के मौके पर उन्हें खाना खिलाते थे, सब कुछ करते थे। तो इससे क्या आजान देने से कोई उसमें क्या हो जाता है, वो हुकूक जो अल्लाह ताला ने इंसानों के मुकर्रर किए हैं उनको अदा करो, अल्लाह का दिल में खौफ पैदा करो, एक पैसा एक हब्बा भी जो है उसके उससे नाजायज तौर पर न करो। यहाँ ये होता है कि आपने पढ़ा है सब लोग जानते हैं कि 200 अरब 2 खरब मालियत की एक चीज़ को 20 अरब में बेचा गया, लेकिन जिन्होंने बेचा कोई उनके खिलाफ कोई कानून हरकत में नहीं आया, क्यों नहीं हरकत आया। जब सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया उसके बाद कोई फैसला नहीं, वो फैसला गलत नहीं हो सकता, जब उस फैसला नाफिज भी हो गया वो कैंसिल भी हो गई तो फिर जो मुजरिम थे उनको उस पर किसी ने हाथ डाला, किसी ने पूछा है उससे, क्योंकि वो खुद मुजरिम थे, जो मुजरिम को पकड़ने वाले हैं वो खुद मुजरिम थे, इसलिए वो कैसे पूछ सकते। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला हमें शर से बचाए।